हेलो फ्रेंड, कई बार ऐसा लगता है गाड़ी रोड पर चल रही है, आपको एक घिसने की आवाज़ आता है, जैसे कुछ घिस रही है। वो लगातार घिसता रहता जाता है। आपको घिसने की आवाज़ एक इंडिकेशन होता है। वो इंडिकेशन किस चीज़ का होता है बता देता हूँ। यहाँ पे लगा हुआ है आपका डिश। डिश के ऊपर लगा हुआ है डिश पैड। जब आपका ब्रेक लगता है, डिश को ब्रेक पकड़ता लेता है। ये ब्रेक लगता है और डिश पैड ख़त्म हो जाता है। इसके कारण इसमें मेटल में लगा हुआ एकनेस ख़त्म हो गया तो ब्रेक पैड रिप्लेस